हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल भीम अनबॉक्सिंग में। मैं प्रभाकर लव आपका स्वागत करता हूं आज की नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स चलो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। पहले देख लेते हैं इसके पास क्या है। ये एड्रेस दिया हुआ है मेरा और ये 12 पीस है इसके। ये देखिए प्रभाकर कंचन, प्राइस है इसका 248। तो फ्रेंड्स चलो खोलते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसके सामने क्या है। ये हल्का सा उंगली पे भी लग चुका है। फ्रेंड्स देखिए 1 2 3 6 और इसमें से मैंने एक निकाल चुका था। तो फ्रेंड्स इसको रखते हैं साइड में, इसको फेंकते हैं और इस चक्कू का फिर काम बीच में से काटने का। फ्रेंड्स कट चुका है ये। बहुत अच्छा है देखने में। तो फ्रेंड्स ये 248 का पड़ा है डिलीवरी चार्ज के दौरान। तो फ्रेंड्स इन सभी को खोलते देखते इसमें कुछ डिफरेंट मिलता है नहीं, किसी में कम है किसी में ज़्यादा है, सभी में बराबर होगा क्योंकि ये 100 ग्राम का एक है। तो फ्रेंड्स दिवाली ऑफर चल रहा था इसलिए मैंने मंगवा लिए। देखिए फ्रेंड्स चलो चाकू को इधर रखते हैं, उल्टा पड़ा कर ले। तो फ्रेंड्स देखिए इनके ढक्कन भी हमारे पास बहुत सारे हो चुके हैं। देखिए इसकी क्वालिटी। MG5 कंपनी का है। तो फ्रेंड्स चलो लगा कर देखते हैं आपके बालों पर। बाल इनसे बहुत ही अच्छे हो चुके हैं मेरे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल, और इनकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से ख़रीद सकते हो। अगर आप वहाँ से ख़रीदोगे तो और भी सस्ता पड़ सकता है, आपको डिलीवरी चार्ज नहीं लगेगा। और फ्रेंड्स इनका गिव अवे है, आप कमेंट कीजिए अच्छा सा, आपको एक MG5 आपके घर पहुंचा दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स ये गिव अवे था आज का। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।